अरे कहना क्या चाहते हो? भाई साहब भाई राम राम जाके मार के बोलते जाएंगे। राम राम भाइयों। अरे वो पीछे गए अभी अभी चला था ना वीडियो को, उसमें ऐसा रहता है। अच्छा अरे उससे वो साउंड निकल रहा था कुछ तो हंसने को है। अरे नहीं कुछ तो मतलब गाड़ी का साउंड था। होगी आपकी सोच को प्रणाम प्रणाम आपकी सोच को। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पे। प्रणाम प्रणाम आप कैसे विचार कितने शानदार लोग हैं, कितने शानदार विचार रखते हैं। बढ़िया भाई बढ़िया।